सर्दियाँ हैं, सर्दियों की वजह से कफ के मसाइल, खांसी खुश्क भी और तर भी, वेट कफ भी और ड्राई कफ, ये बहुत ज़्यादा है। तो नॉर्मली लोग पूछते हैं, फ़ोन करते हैं, दोस्त अब आप बात करते हैं कि कोई नेचुरल रेमेडी बताइए, कोई नेचुरल तरीके से खांसी को कैसे करें। कावे का इस्तेमाल कीजिए, दालचीनी, इलायची, छोटी इलायची के एक दो पीस, दालचीनी, ये पका लीजिए पानी में अच्छी तरीके से, अदरक डाल लीजिए थोड़ा सा, और ये आप कावा बना के दिन में 2 दफ़ा पीजिए। खांसी के मसाइल आपके जल्दी हल होंगे। होम्योपैथिक नेचुरल अद्वियात का इंतखाब कीजिए, हर बीमारी में बेहतरीन तरीके से आपका साथ देगी और आपकी बीमारी को क्योर करने वाली बेज़रर अद्वियात।